अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं ये 24,000 रुपये में कोटा मेल है अदंत, जो अराउंड 10-11 महीने का है दोस्तों। और क्वालिटी आप लोगों के सामने है माशाल्लाह। 36 की हाइट है। अगर किसी को डाउट है तो आप लोग हाइट आपके वीडियो मांग सकते हैं, ताकि आप लोग का जो भी डाउट है वो डाउट क्लियर हो जाएगा और एक्चुअल हाइट भी आप लोगों को पता चलेगी दोस्तों। और आप लोग देख सकते हैं अप्रॉक्स 2 मिनट का वीडियो बना के भेजा हुआ है आसाराम भाई ने, ताकि आप लोग को बकरा हर एंगल में अच्छे से देखने के लिए मिले। आसाराम भाई जिनका लोकेशन है कोटा राजस्थान, और इनके गाड़ियाँ वगैरह आती रहती है मुंबई, पुणे, कोकण वगैरह साइड में, महाराष्ट्र के साइड में। और ऐसा नहीं कि इस साइड में गाड़ी आती है तो दूसरे साइड में ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा। और दूसरे साइड में भी ट्रांसपोर्ट करते हैं। आप लोग आपके नाम और लोकेशन के हिसाब से आसाराम भाई से बात कर सकते हैं, तो आपको ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स दे देंगे। वज़न आएगा लगभग 45 से 50 केजी, लेकिन अंदाज़न वज़न है, वेइंग मशीन पे वज़न नहीं किया हुआ है, तो इस बात का आप लोग ख़ास ख्याल रखें। वज़न ऊपर नीचे हो सकता है। और दोस्तों, आसाराम भाई के बकरे में अगर किसी का प्लान नहीं है, किसी को इंटरेस्ट नहीं है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइस, एंड अगेन डोंट फॉरगेट टू share and subscribe.